Hello, my dear students. This is Prakriti Kapoor, and I'm here with the third part of this chapter, chapter 1, Bashir Leaves Home of class 6. So let's move on. We have read till here in the last lecture. If you haven't visited yet, first go through it, because if you won't go through that, you'll not be able to understand this lecture here. Okay? Yes. So we were reading that this boy was leaving home. This boy, Bashir, was leaving home, and he was leaving home because his family was not helping him to buy him that racing car, and his friends of that mohalla, even they were not caring that he was leaving home. So he is very upset. His friend, that Munnelal Panwala, he was not stopping him. He was not asking him to stop. Even that Banno Bibi was not asking him to stop. So he was thinking that how hard-hearted people are there in his mohalla and in his family. Nobody cares that if wrong happens to him, yeah, wrong happens with him. Nobody is trying to make him understand that he should not leave the home. Okay, let's move on. Yes, as Bashir reached the last stretch of the gully, his steps got slower and slower. So as he was reaching that last stretch of that gully, last part of that gully, his steps are getting slower and slower. Would no one ask him to think again about going away? He was thinking that these people, not even his family, not even his friend, they were not asking him to stop. They were not telling him to stop. They all were saying Khuda Hafiz, goodbye, happy journey and take care. So he was very upset about that. Beg him to stay. He warned them to ask him to stop. Okay. Finally, he was at the end of the lane with his eyes blurring. Blurring means his eyes was full of tears and he was not able to see anything clearly. Many times when we started crying, before crying, our eyes used to blur. Blurring with tears. That he was not able to see properly. The tears were there in his eyes. Okay. Bashir looked back for the last time. Now, Bashir looked back for the last time. There was the kulfi shop and his friend Khuttan's house above it. So he was watching all the things for the very last time because he was leaving his home. So he saw that kulfi shop over there. He was watching that his friend house was just above that kulfi shop. And he was saying goodbye to everything, everyone over there. Okay. Then the kite shop where you got those beautiful marbles. He was watching that kite shop where he got beautiful marbles. Goodbye. He was saying goodbye to everything. And goodbye, Munnelal and Banno Bibi. And Ammi and Abu and Bashir sniffed. Sniffed means making sound of crying. Okay. So let me tell the same in Hindi too. तो ये जो लड़का है बशीर, जो मेन कैरेक्टर है इस स्टोरी का, ये बच्चा जो अपना घर छोड़ के जा रहा है क्योंकि घर का कोई भी सदस्य उसको हेल्प नहीं कर रहा रेसिंग कार खरीदने में. सो ही इज फीलिंग वेरी लो, ही इज वेरी अपसेट. तो वो जो है घर से जा रहा है और उसके मोहल्ले घर के लोग एज वेल एज उसके मोहल्ले के लोग उसे रोक नहीं रहे हैं और उसे जाने दे रहे हैं. तो इसको बहुत बुरा फील हो रहा है. जैसे ही वो अपनी गली के एंड में पहुंचता है तो उसके जो कदम है वो धीरे धीरे स्लो होते जाते हैं, या फिर कह सकते हैं उसके कदम धीरे धीरे स्लोअर हो रहे हैं. क्यों हो रहे हैं उसके कदम स्लोअर? क्योंकि वो चाहता है कि कोई तो उसको रोक ले. जब बच्चे बदमाशी करते हैं, जाने की कोशिश करते हैं, तो वो सोचते हैं यार कोई तो एक तो ऐसा इंसान हो जो मुझसे कहे कि नहीं, घर छोड़ के नहीं जाना चाहिए, बुरी बात है. कोई नहीं उसको रोक रहा, वो जा रहा है. अच्छा, अभी एंड में उसको ऐसी फीलिंग आ रही है कि बेग हिम टू स्टे. कोई तो उसके सामने गिड़गिड़ा के भीख मांग के कहे कि प्लीज रुक जाओ. फाइनली ही वॉज एट द एंड ऑफ द लेन. अंत में वो उस लाइन के अंत पर पहुंच गया है
विद हिज आईज ब्लरिंग विद टीयर्स, उसकी आंखों में इस तरह से आंसू भर गए कि उसको धुंधला धुंधला दिख रहा है, सब कुछ ब्लर हो गया है। बशीर लुक बैक फॉर द लास्ट टाइम, आखिरी बार वो पीछे पलट के देख रहा है और वो क्या देखता है कि वहां पर जो कुल्फी की शॉप है, उसके फ्रेंड का घर है, हर चीज को वो दिल से गुड बाय कर रहा है क्योंकि वो घर छोड़ के जा रहा है, तो आखिरी बार इन चीजों को देख रहा है। एंड गुड बाय टू मुन्ने लाल एंड बन्नो भी, तो बन्नो भी और मुन्ने लाल जिन्होंने उसको रोका नहीं, खुदा हाफिज कर दिया, उनको भी वो दिल से कह रहा है कि चलो कोई बात नहीं, गुड बाय, है ना। एंड अम्मी एंड अबू एंड बशीर स्निफ्ड, और हर किसी को गुड बाय कर रहा है, अपनी माँ पापा को भी गुड बाय कर रहा है, और ये गुड बाय करते करते उतना दुखी हो जाता है कि स्निफ्ड यानी कि उस रोने की आवाज़ निकल आती है उसके मुँह से, ठीक है। एज ही स्टूड देयर सडनली चांद वॉज स्ट्रीकिंग अवे फ्रॉम हिम डाउन द गली बैक टूवर्ड्स हिज होम। इट लुक लाइक इवन हिज faithful Chand wasn't interested in going with him. So as he stood there, he was saying goodbye to everything. What he saw? He saw that Chand, who is Chand? Chand is the dog of that boy Bashir. He saw that Chand was streaking away. Chand was also running back towards the home. And it looked like, it seems that even his faithful dog wasn't interested in going with him, that even his dog is not coming with him. Okay, Bashir blinked to clear his eyes. His eyes was full of tears, so he blinked. He blinked his eyelids so that the tears fall off. Tears roll off from his cheeks, and he blinked his eyes to clear the tears. Then he blinked again. Again he blinked his eyes. Who was that? Wasn't that a familiar riding face riding Abu's old bicycle down the lane towards him? As he saw back, he saw that someone is riding a bicycle, and that bicycle was his Abu's bicycle, his father's bicycle, and someone was the face who was the person who was riding that bicycle was a known face. He must be knowing that person. He and his bhaijan Khalid had following him all along. So what he saw that behind him, his father and his bhaijan Khalid was behind him. They were following him. So let me tell you the same in Hindi also. यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि जैसे ही वो जो बच्चा है वो रो रहा है, परेशान हो रहा है, वो देखता है कि उसका जो डॉग है चांद, वो भी पलट के घर की ओर तेजी से भाग जाता है। तो उसको लगता है कि भाई सब तो मुझे रोक नहीं रहे थे, और मेरा जो ये फेथफुल डॉग है इसको भी कोई इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, ये भी मुझे रोकने को तैयार नहीं है और मेरे साथ चलने को तैयार नहीं है, ये घर जा रहा है, वापस अपने घर चला जा रहा है। तो ये देखकर जो है वो बहुत अपसेट होता है, कहता है कि यार ये क्या तरीका है कि मेरे जो घर के लोग हैं ये मुझे रोक नहीं रहे, और साथ में मेरा चांद मेरे साथ नहीं जा रहा। उसकी आंखें आंसू से भरी हुई है, अपनी आंखों को पोंछने के लिए वो पलक झपकाता है, एक बार झपकाता है, दो बार झपकाता है। ही ब्लिंक्ड अगेन, और देखता है, उसको दिखाई पड़ने लगता है पीछे, क्योंकि अभी तक तो आंसू भरे थे तो दिख नहीं रहा था, अब उसको दिखाई पड़ने लगता है। क्या दिखाई पड़ता है कि पीछे से उसके पापा की साइकिल आ रही है, और उस साइकिल पे कोई जाना पहचाना चेहरा है। फिर वो ध्यान से देखता है तो क्या देखता है कि उस साइकिल पर उसका भाई खालिद और उसके अब्बू जान पीछे बैठे हुए वो लोग आ रहे हैं। देखो आप देखना, आपकी बुक में वो एक पिक्चर इमेज बनी भी हुई है। वॉज चांद डूइंग अ डांस ऑफ डिलाइट विद चांद डूइंग अ डांस ऑफ डिलाइट अराउंड हिम। Khalid pedaled up to Bashir and stopped. Then what happened? अच्छा ये भी है कि पीछे से भाई जान और उसके फादर आ रहे थे और पूरे रास्ते उसको फॉलो कर रहे थे, ठीक है, इसीलिए वहां पर बन्नो भी और ये जो मुन्ने लाल है स्माइल कर रहे थे, क्योंकि वो जानते थे कि ये बच्चे को जाने नहीं देंगे वो लोग, रोक लेंगे इसको। अगर उन्होंने देखा होता ना कि पापा मम्मी कोई आ नहीं रहा, किसी को पता नहीं, तो वो जरूर इसको रोकते, ठीक है। अब चांद जो है क्या कर रहा है, जाके डांस कर रहा है मजे से, उन लोगों के चारों ओर डांस कर रहा है। खालिद पेडल्ड अप द बशीर एंड स्टॉप्ड। अब खालिद जो उसका भाई है बशीर का, इस बच्चे का जो भाई है, वो पेडल मार के साइकिल को लाता है और बशीर के पास रोक देता है। ही लुक डाउन सोलेमनी। अब देखो, अब बशीर जो है वो बहुत सीरियस है और हंस नहीं रहा है, बहुत सीरियसली वो नीचे देखने लगता है। एट बशीर टीयर स्टेन विद फेस एंड देन आस्क जेंटली द रेलवे स्टेशन बशीर मियाँ और द एयरपोर्ट। अभी भाई क्या पूछता है, मजाक में उससे पूछता है कि बशीर मियाँ कहाँ जा रहे हो, रेलवे स्टेशन जा रहे हो कि एयरपोर्ट जा रहे हो, ठीक है। अब बशीर क्या आंसर करेगा, बशीर कहता है होम। होम सेड बशीर स्क्रैम्बलिंग ऑन टू द फ्रंट रोड। अब देखो
बशीर क्या आंसर करता है कि मैं जो घर जा रहा हूँ, क्योंकि वो चाहता ही था कि कोई इसको रोक ले, और फाइनली आज उसको उसके भाई और उसके पापा ने आकर रोक लिया है। तो ये जो थी हमारी स्टोरी थी, दिस स्टोरी ओवर हियर। बट एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर जितनी भी वर्ड मीनिंग्स लिखी हुई हैं उसको अच्छे से लर्न करेंगे बाय हार्ट, यू हैव टू लर्न दैट। एंड द वट इज़ द मॉरल ऑफ द स्टोरी, यू हैव टू कमेंट कमेंट एंड टेल मी द मॉरल ऑफ द स्टोरी। ओके, यू हैव टू आंसर वट इज़ द मॉरल ऑफ द स्टोरी। तो घर छोड़ के जा रहा है, जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, ये सारी चीज़ें आप मुझे कमेंट में लिख दीजिएगा, ठीक है? ओके, दैट्स इट फॉर टुडे। थैंक यू सो मच। स्टे एट होम बेटा, स्टे सेफ, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट, स्टे कनेक्टेड एंड स्टे ब्लेस्ड। आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा। आई होप यू मस्ट हैव अंडरस्टूड द सेम। सो थैंक यू, सी यू।